नमस्कार दोस्तों, मैं शम्स आपसे मुखातिब हूँ। लाइफ विद आयुर्वेदा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं खांसी के घरेलू उपचार के बारे में। आज हम आपको बताएंगे, जितनी भी पुरानी खांसी हो, आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही हो, या कई बार लोगों को टीबी की वजह से खांसी होती है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी औषधि बताने जा रहे हैं जो कि आयुर्वेद में 2000 साल से भी ज़्यादा अरसे से खांसी को ठीक करने के लिए इस्तेमाल की जा रही है। हम बात करने जा रहे हैं बसाका के बारे में। ये जो आप फूलों वाला पौधा देख रहे हो, इसको संस्कृत में बसाका के नाम से बोलते हैं। लैटिन में इसको एडाटोरा वासिका के नाम से जाना जाता है। इंग्लिश में इसको मालाबार नट के नाम से पुकारते हैं। और दोस्तों, हिंदी में आड़ूसा के नाम से जाना जाता है। भारतवर्ष में ये पौधा तकरीबन हर जगह पाया जाता है, सिवाय उन जगहों के जहाँ पर बर्फ़ ज़्यादा पड़ती है। दोस्तों, ये पौधा आपको हर जगह दिख जाएगा। ये 2 से 5 मीटर तक लंबा होता है और जाली की शक्ल में फैला हुआ होता है। इसके फूल बिल्कुल सफ़ेद होते हैं। तो दोस्तों, आपको करना क्या है, खांसी के लिए बसाका के ताज़े पत्तों को लेना है। अच्छी तरह से इन पत्तों को धो लें। उसके बाद इन पत्तों को आप अच्छी तरह से धोकर कूट लें और इनका 1 चम्मच जूस बसाका के पत्तों का निकालें। उसमें 1 चम्मच आप शहद मिलाएं। दिन में 2 बार खाना खाने के बाद इस औषधि का इस्तेमाल करें। जितनी भी पुरानी खांसी होगी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, आप इस औषधि का तब तक इस्तेमाल करते रहें जब तक कि आपकी खांसी ठीक नहीं होती। दोस्तों, ये एक ऐसी औषधि है जो कि बच्चों के लिए भी बहुत ही सेफ है। 1 साल से ऊपर के बच्चों को अगर खांसी है तो आप बसाका के पत्तों का रस और शहद मिलाकर उनकी उम्र के हिसाब से आप उनको दें, बिल्कुल ठीक हो जाएगी। दोस्तों, ये औषधि ऐसी औषधि है जिसको आयुर्वेद में खांसी के लिए सबसे उत्तम औषधि माना गया है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का विषय। हमारा यूट्यूब चैनल लाइफ विद आयुर्वेदा सब्सक्राइब करें। अब मुझे इजाज़त दीजिए, फिर किसी रोज़ किसी और विषय पर आपसे बात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।